जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है जी। सारे भाई ठीक ठाक हैं। लो प्यारे भाइयों, माशाल्लाह से गोल्डन जोड़ा, प्रिंस कमगर जोड़ा है ये। चेक कर ले ज़रा आप, ठीक है जी, चेक करें। लोकेशन लाहौर शहर की है, कार्गो आल पाकिस्तान है। मियाँ नज़ीर ब्लड लाइन ये जोड़ा है। जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता करे। कार्गो मेरे भाई हो जाएगा, पकड़ के मैं भाइयों को शौक करवाता हूँ, मज़ा आएगा। ये डबल कड़ियों वाला, ये सिल्वर की कड़ी इस कबूतर के पाँव में डली है। शौक में अभी करवाता हूँ जी प्यारे भाई, ये आँख का शौक करें कबूतर की, ठीक है जी मेरी जान। ये पर देखें माशाल्लाह से, पल्ला देखें आप, और ये दुम देखें, ये पंजे हैं मेरे भाई। प्योर प्रिंस के मगर कबूतर है, ये देख लें आप। जी प्यारे भाई, ये फीमेल का शौक करें आँख का, आप देख रहे हैं माशाल्लाह। पर देखें इसका कैसी बगल है, कैसा शानदार पल्ला है, और ये दुम में, और ये पंजे। जी प्यारे भाई, ये शौक करें ज़रा जोड़े का आप। खड़े होने का स्टैंड देख लें इनका माशाल्लाह से, ठीक है जी। जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता कर ले, कार्गो आल पाकिस्तान हो जाए।